तो दोस्तों, क्या आपका भी बीटा ऐप में कुछ इस तरह के साउंड प्रॉब्लम आ रहा है? तो डरने की बात नहीं है, इसका इलाज हमारे पास है। तो ऐसा प्रॉब्लम कब होता है? जब हम एक ही वीडियो को बहुत दिनों तक एडिट करते हैं, तब ऐसे प्रॉब्लम होता है। तो अभी तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट करना और वीडियो को एक लाइक करके जाना। तो हमारा जो भी साउंड लेयर पे प्रॉब्लम आ रहा है उससे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फेड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे टिक वाला ऑप्शन है, उसे हम लोग क्लिक करेंगे। तो इसी तरीके से हम सारे लेयर को ठीक कर लेंगे। ठीक करने के बाद एक बार देख लेंगे। बात करेंगे यूट्यूब चैनल कैसे ओपन करें, यूट्यूब चैनल को वेरिफिकेशन कैसे करें और 15 मिनट से ज्यादा वीडियो कैसे अपलोड करें और कस्टम थंबनेल कैसे लगाएं। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट करना, वीडियो को एक लाइक करके जाना। यूट्यूब चैनल ओपन करने के लिए हमें एक जीमेल अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं हमारे साउंड लेयर पे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत थैंक्स। जय हिंद, वंदे मातरम।